गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो स्टार्ट कर रहे हैं इस वाले न्यू ईयर को एक मॉर्निंग राइड से। तो बेसिकली ये मेरी 5 सुपर बाइक राइड है अपनी डुगाटी पर। वैसे तो मैं इसको दिल्ली से चला कर लाया था, बट राइड पर पहली बार लेके जा रहा हूँ लॉन्ग। भाई सुबह क्या मजा आ रहा है इसको चलाने में यार। और वैसे हम नड्डी का 12 तक जा रहे हैं इधर अलवर में। ओ भाई 130 यार। ये हमारी मीटअप लोकेशन। तो अभी एक R15 और एक अपाचे 164V और अपनी डुगाटी। ब्रो भाई हाई आरपीएम पे क्या आवाज आती है यार डुगाटी की। भाई 150 तो अब तेरी आती है, पता ही नहीं लगता यार इसमें। अभी मैं ऑडियो लगाऊंगा आगे, मतलब साउंड ऑडियो रिकॉर्डर। अभी हम पेट्रोल डलवाएंगे उसके बाद। अपाचे वाला कितना सही खींच रहा है यार। तो अभी R15 में फिलअप कराना है हमको। इतने हम लगा लेते हैं अपना ऑडियो आईफोन साउंड के लिए, ताकि आप अच्छे से साउंड सुन सको। तो भाई फिलअप हो चुका है हमारा, हम निकल रहे हैं अभी। और फ़ोन भी लगा लिया हमने।
175 बहुत ही पता ही नहीं लगा यार। आई एम नॉट श्योर कौन से गियर में गई है 193, बट शायद मेरे ख्याल से तीसरे चौथे में गई होगी, चौथे में गई होगी शायद, तीसरे में। और भाई मिरर्स में काफ़ी अच्छा दिखता है यार, इनमें साइड मिरर्स में पीछे का। और वहाँ देखो प्यारा सा सनराइज। By me red guys। स्पीड मीटर 40 पर चले गए। आर यू श्योर ब्रो, मैं 40 पे चलूँ इस पे? अभी आपको प्योर रहेगा समझ में पता लग रहा होगा यार इसकी स्टॉक है कितनी लाउड है आवाज़। एक आपको फन फैक्ट बता दूं जो मैंने रियलाइज़ किया है सुपर बाइक आने के बाद, कि भाई मज़ा है ना 200 पे क्रूज करने का नहीं है भाई, मज़ा है 200 तक जाने का इन बाइकों में। तो जिस तरह से एकदम से चली जाती है 150-200 भाई, उस टाइम जो मज़ा आता है ना क्या बताऊँ बस। डुकाटी की एक बात पता हो नहीं पता हो मैं बताता हूँ, इसमें जो फ्यूल का मीटर है वो नहीं आता, ये देख लो कहीं भी नहीं आएगा। इसमें भाई बस एक वार्निंग लाइट आती है कि हाँ तुम्हारा पेट्रोल अब रिजर्व में जा चुका है, मतलब 4 लीटर बच रहा है इसमें। तो
वैसे यहाँ पे एक ब्लिंक करती है लाइट, उस वक्त आपको पेट्रोल डलवा लेना है, इसके अलावा आपको पता नहीं लगेगा भाई इसमें पेट्रोल का। अब देखो जैसे यहाँ फ्यूल इंडिकेटर आ गया, मतलब अब इसमें 4 लीटर बच रहा है बस, हमको टैंक फुल कराना है बस। और 17 लीटर का टैंक है इसका, और इसमें प्रीमियम ही डालाता हूँ मैं, क्योंकि यहाँ वही अवेलेबल है। 95 ऑक्टेन मुश्किल मिलता होगा यार, प्रीमियम आई डोंट नो कितना ऑक्टेन आता है। भाई सस्पेंशन इतने हार्ड है ना इसके, क्या मज़ा आता है कॉर्नरिंग करने में। स्टेबिलिटी तो प्रोवाइड करती है यार ये बाइक। अभी बस मुझे इसमें टायर और चेंज करवाना है। इसमें मैं सोच रहा हूँ पिरेली डिएब्लो रोसो 2 डलवाने का, बिकॉज काफ़ी अच्छी टायर है वो कॉर्नरिंग के लिए। और पीछे इसमें 180 और 90 डलता है पीछे वैसे इसमें, और आगे 120। ब्रो फाइनली वी है रीच नट्टी का वारा। भाई पता ही नहीं लगा यार कितनी जल्दी आ गए। तो अभी आपको नट्टी का वारा दिखाता हूँ। ये है नट्टी का वारा यहाँ अलवर में। भाई सारे कबूतर उड़ गए आवाज़ से। हाथ से के जा रहे हैं भाई डुगाटी में। एकदम तो भाई एक इस लोकेशन पर थोड़ी देर रुक के अब हम जा रहे हैं सिलिसिएट लेक। तो आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर सबसे पहले तो। जनवरी को राइड हो गई है। अब मैं यही चाहूँगा यार हर सप्ताह राइड हो, मतलब हर वीक। और न्यू ईयर रेजोल्यूशन मैंने ये लिया है कि आपको हर वीक वीडियो मिले। अब देखो इतनी थोड़ी बहुत राइड्स होंगी तभी मैं इस बाइक को समझ पाऊंगा। अब भाई हर वीक राइड करनी है यार।